नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आदित्य विश्वकर्मा, आदित्य कार सर्विस। और ये हुंडई एक्सेंट जिसका फ्रंट व्हील आप देख सकते हैं ये किस तरीके से प्ले कर रहा है और मूव चलने पर इसमें घुर्राने की आवाज़ आ रही थी। तो इसके लिए अब हम इसका व्हील बेयरिंग चेंज करने वाले हैं और आपको हम दिखाते हैं स्टेप। इसके लिए सारे बोल्ट खोलेंगे और ये चूँकि मैंने निकाल दिया है, ये बोल्ट भी मैंने खोल लिए हैं, आप देख सकते हैं। और इसके अलावा हम इस ब्रेक पेड को निकालेंगे पूरे। और इनसे पहले की जो प्रोसेस होती है वो होती है ये व्हील नट खोलना, मेन जो 32 नंबर होता है, पहिए एक नट लूज़ करना और ये बोल्ट खोलना, जो कि हम खोल चुके हैं। और इसका ये नीचे का बोल्ट भी खोल चुके हैं और अब इसको हम निकालते हैं और इसके बाद इसको ले चलेंगे प्रेस पे। जैसा कि आप देख सकते हैं बेयरिंग टूटा हुआ निकला है और ये घुर रहा था। इसमें हमने NBC कंपनी का नया बेयरिंग डाल दिया, प्रेस से फिटिंग करवाया। और चूँकि मैं वीडियो नहीं दिखा पाया हूँ, ये मैंने फिटिंग कर दिया है और बाकी की फिटिंग करने के बाद मैं चेक करूँगा। और ये बेयरिंग ख़राब था जो कि मैंने डाल दिया। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और कमेंट करें वीडियो आपको कैसा लगा।